गोटे अटोरू 3 पेटी अर्थात 1800 बोतल कफ सिरप जबत कर बलांगीर पुलिस। ए घटन 4 जन को गिरफ्त कर पुलिस। जबत कफ सिरप भुवनेश्वर बलांगीर चलाण होता बेले छोट व्यवसाय को बिक्री कर योजना रही। सुंदरपदा रेलवे फाटक निकट में पुलिस चेकिंग करने को धरता कफ सिरप बोझे होता अटो को जबत करने गिरफ अभियुक्तों पाखर गोटे बुलेट 4टी मोबाइल जबत कर पुलिस। भुवनेश्वर बलांगीर यही कफ सिरप चलाण नेटवर्क खोलताड़ आरंभ हो 1803 कार्टून 1850 बोतल कफ सिरप थिला जबत कराला। गोटे 4 जन आक्यूज हेतु धराई। गोटे बुलेट गाड़ी जोटा कि इनवल्व थिला ए ट्रांजैक्शन रे से सीजर होईची। मोबाइल 4टा सीजर होईची। एथिरे जना पड़ला कि जो आक्यूज माने बर्तमान धराई भितर पंचा मेहर लक्ष्मी नगर पड़ार बलांगीर से मुख्य कारपेटदार थिले एवं से स्टॉक करी विभिन्न ट्रक पेडलर मान बिक्री करुले।